हेलो दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल इंसाद हुसैन में। आज हम बात करने वाले हैं ग्रोवी मल्टीमीडिया स्पीकर की, जो कि हमने परचेस किया है। उसी को आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें। ठीक, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आप लोगों को उसका अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं और देखते हैं उसकी क्या क्वालिटी है, स्पीकर क्या है, कितने का है, कितने का नहीं है। तो ये है हमारा स्पीकर, ये ग्रोवी मल्टीमीडिया। देखो, आप लोग देख सकते हैं। और इधर देखिए, यूएसबी ब्लूटूथ है, यूएसबी कनेक्टर है, एसडी कार्ड है और रेडियो है, एक्सयू है। और देखिए इधर भी सेम ही है। हम आप लोग को दिखा दे, बिल्कुल प्लास्टिक हटा के इसका। देखिए यहाँ पे ब्लूटूथ 45 वाट आउटपुट है और एलईडी डिस्प्ले है, देख सकते हैं। और रिमोट कंट्रोल है, वेडिंग हाउसिंग फॉर वेस्ट रिप्रोडक्शन। और यूएसबी एसडी प्लेबैक है, 4 इंच सब बूफर है और बेस स्पीकर है। अब इसको हम खोलते हैं। यहाँ से इसको देखते हैं इसमें क्या क्या चीज है। और ये हमारा खुल चुका बूफर। सबसे पहले तो इसको देखते हैं इसमें क्या है। ये हमारा निकला फर्स्ट स्पीकर। देखिए, ये है हमारा स्पीकर, एक स्पीकर और इसका ये कनेक्टर है। और इसमें ये 2 वायर है कनेक्टर, 3 वायर। और ये मोबाइल कनेक्टर है, जो कि मोबाइल से बजाने के लिए है। और ये हमारा रिमोट है। ठीक है, क्या है, दूसरा निकला इसमें 2 स्पीकर। देखिए 2 स्पीकर हो गया। और ये तीसरा स्पीकर। इसको साइड करते हैं और देखते क्या है। और ये 2 स्पीकर और निकला इसमें, टोटल 5 स्पीकर। ये देखिए, ये देखिए, ये टोटल 5 स्पीकर इसमें है, जो कि 5 स्पीकर है। तो इसमें 2 बेस है और बाकी 2। और ये अभी तो ये इतना मटेरियल निकला है, आप लोग देख सकते हैं। इसको थोड़ा साइड में लगाते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। और ये निकला हमारा होम थिएटर, जो कि ये है। ये देखिए, ये हमारा होम थिएटर है। और इसके बैक साइड में भी देख लीजिए, यहाँ पे हमारा मोबाइल का लगेगा। और अगर आप लोगों को टीवी में यूज करना है तो यहाँ पे लगा सकते हैं। और ये हमारा पावर प्लग है। और ये हमारा एफएम का एंटीना है। और ये स्विच है ऑन ऑफ का, जो कि हमारा होम थिएटर ऑन ऑफ होगा। और ये साइड में देखिए यूएसबी है और इधर
SD कार्ड है, और इसमें भी एक हमारा स्पीकर है, एक एक्स्ट्रा स्पीकर, टोटल 6 स्पीकर हैं। तो चलिए हम इसको बजा के देखते हैं कि ये इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। थोड़ा सेटअप करते हैं, फिर आप लोगों को बताते हैं इसका साउंड कैसा है। अभी हम सबसे पहले इसको लगाते हैं, एक यहाँ पे लगाएंगे और एक दूसरा यहाँ पे, ये हमारे मोबाइल में लगेगा ये चीज। और अब हम सेटअप करते हैं स्पीकर का। ये लग गया हमारा स्पीकर, सारे स्पीकर कनेक्ट हो गए। अब इसमें हम देते हैं पावर सप्लाई। तो ये हमारा सेटअप हो गया। अब हम देखते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है, ठीक है। और इधर भी देख लीजिए, ओ सॉरी, ये देखिए ऑन हो चुका है। अब हम इसका साउंड क्वालिटी देखते हैं कैसा है। Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. तो ये हमारा साउंड है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी में बज रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, और ये जरूर बताइएगा कि ये आप लोगों को कैसा लगा। इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में जरूर कमेंट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।